रमा हर रोज सब्जी मंडी जाती थी, लेकिन आज उसके पास सिर्फ 20 रुपए थे। उसने सोचा, बस थोड़ी सी भिंडी ले लूं, बच्चों को पसंद है। एक बूढ़ी अम्मा सब्जी बेच रही थीं, थकी हारी सी। रमा ने पूछा, भिंडी कितने की है? अम्मा बोली, 30 रुपए किलो बिटिया, लेकिन तेरे लिए आधा किलो 15 में दे दूंगी। रमा मुस्कुरा दी, पैसे दिए और भिंडी ली। घर आई तो देखा, अम्मा ने चुपचाप 2 टमाटर भी रख दिए थे। उस दिन की भिंडी में स्वाद नहीं, इंसानियत पकी थी।